दोस्तों ये सैमसंग इन्वर्टर डिजिटल इन्वर्टर्स वॉशिंग मशीन टॉप लोड है। इसका मैग्नेट यहाँ से निकल गया है। इसका मैंने ऊपर का अपर कवर निकाला है। देखिए ये सारे मैग्नेट लगे होते हैं टुकड़ों में, एक मैग्नेट निकल चुका है। तो मैं इसको फेविबॉन्ड की सहायता से यहाँ फिक्स कर दूँगा, क्योंकि ये मैग्नेट वहाँ पे लगाने पे बार बार निकल जा रहा था और टकरा के इसके रोटर में साउंड कर रहा था और आवाज़ कर रहा था, जिससे ये मशीन स्पिन प्रॉपर नहीं कर पा रही थी। वॉश तो कर दे रही थी बट स्पिन नहीं कर रही थी। तो आपको कैसे करना है, ये मैंने फेविबॉन्ड की सहायता से उस मैग्नेट को चिपकाया है। अब देखिए ये मैंने लगा कर लोड डाल के वॉश भी कर रही है। तो आप भी ऐसे कर सकते हैं। और इसका एक्चुअली मेन प्रॉब्लम इसलिए हुआ था कि इसकी बॉडी सड़ गई थी। तो बॉडी सड़ने से वहाँ सब जंग रस्ट लग गया था और मैंने इस बॉडी को भी रिपेयर किया। अब देखिए स्पिन मोड पे मैंने लगाया, एकदम बिल्कुल स्मूथ चल रही है। तो ऐसे ही आपको करना है। तो देखिए बड़े आराम से प्यार से नए के जैसे काम कर रहा है। अब मैं इसका बॉडी ये सड़ा हुआ है, इसको भी रिपेयर करके दिखाऊँगा। मेरे ढेर सारे वीडियो में हैं, वो लंबा वीडियो नहीं बने इसलिए मैंने शॉर्ट में आपको दिखाया है। देखिए लड़का सफाई कर रहा है। फ्रिज का फ्रीजर प्लेट है, इसी से मैंने चारों तरफ प्लेट लगा दिया है। इसमें ये बॉडी में मजबूती मिली है पूरे किनारे में। ऐसे हमारे शॉर्ट्स बनाए हुए हैं, आप दूसरे वीडियो में देख सकते हैं। तो ऐसे ही आपको करना है। अब ये मशीन बिल्कुल नए के जैसे काम करेगी। इसकी बॉडी भी फर्स्ट क्लास हो गई और वो हमने मैग्नेट को भी लगा दिया। थैंक्स।